हेलो गाइज, इस वीडियो में आपको एक MP3 प्लेयर को रिपेयर करना सिखाऊंगा और साथ ही ये भी बताऊंगा कि 4440 बोर्ड में जो IC होती है उसको रिप्लेस कैसे किया जाता है। तो गाइज वीडियो पर बने रहिए और स्किप मत कीजिए यार। चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उनको कुछ नया सीखने को मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज ये हमारे पास MP3 प्लेयर है जिसको मैंने ओपन कर लिया है। गाइज एक चीज़ बता दूं, आजकल मेरी वीडियो ठीक टाइम पर अपलोड नहीं हो पा रही है क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं है, क्योंकि मेरी तबीयत भी आजकल ठीक नहीं चल रही है। तो गाइज जल्दी ही मैं टाइम पर अपलोड करूंगा। तो गाइज चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी PCB को बाहर निकाल लेना है बॉडी से। तो इसके सारे स्क्रू वगैरह हमने रिमूव कर लेने हैं और स्क्रू वगैरह रिमूव करने के लिए नीचे हमें स्क्रू दिए गए हैं। तो एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसके सारे स्क्रू वगैरह रिमूव कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं मेन 4440 के बोर्ड को मैं उतार लूँगा और उसके बाद ज़्यादातर आपके जो MP3 प्लेयर होता है उसमें एक BT किट अलग से दी गई। BT बोले तो बेस ट्रेबल किट, एक छोटी सी मोंटी कंपनी की या सेलकॉन कंपनी की दी रहती है, उससे झनकार किट भी बोलते हैं। उसमें क्या बेस और ट्रेबल और आपका थोड़ा बूस्ट हो जाता है, तो इसमें दी गई है। तो पहले ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है BT किट की ही आती है। BT किट में ज़्यादा जो ट्यूनिंग वाले बटन होते हैं, ट्यूनिंग वाले जो हमारे पोटेंशियोमीटर या जो वेरिएबल रेजिस्टेंस उसमें लगे होते हैं उसकी दिक्कतें आती है, क्योंकि उसमें क्या कार्बन वगैरह आ जाती है, तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा कर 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 सी आवाज़ करता है। तो हमें लगता है कि ऐसी की प्रॉब्लम है। सबसे पहले तो उसी को हमने ट्रैक कर लेना है, उसको चेक कर लेना है। तो सबसे पहले हमने वो बोर्ड खोल लिया। आप BT किट वाली बोर्ड को भी मैं उतार लेता हूँ और बॉडी को बिल्कुल फ्री कर लेता हूँ। तो देख लीजिए इसको भी मैं उतार चुका हूँ और BT किट आपको चेक कर लेनी है अच्छी तरीके से। अगर BT किट लगी है तो, अगर BT किट नहीं लगी है तो अगर आपको स्पीकर पे आवाज़ नहीं आती है तो समझ लीजिए स्पीकर की ही दिक्कत है। चलिए मैं आपको थोड़ा साफ साफ दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो गाइज मैंने इसकी BT किट को चेक कर लिया है और BT किट तो बिल्कुल ओके है, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। तो अब जो है प्रॉब्लम मुझे IC का ही लग रहा है। तो IC को अब इसके बाद की जो हमारी प्रोसेस रहेगी IC को निकालने की रहेगी और आपको IC निकालना और लगाना मैं सिखा दूंगा। एक चीज़ बता दूं, आप IC को जब चेक करते हैं तो आप लगा लीजिए, आप बार बोल्ट जब इनपुट करते हैं अपने इस 4440 बोर्ड को और आपको IC की जो स्पीकर वाली पिन्स हैं उनमें से उसका आधा मिलना चाहिए। बोले तो 5.5 से 6 के बीच में आपको वोल्ट मिलनी चाहिए। अगर वोल्टेज गड़बड़ाई हुई हो या ज़्यादा हो तो आप समझ लीजिए बिल्कुल IC ख़राब है और आपका जो MP3 प्लेयर है उसकी किट बिल्कुल ओके कंडीशन में हो और स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ ना आए। तो आप सबसे पहले IC को रिमूव करके एक नई IC लगा लीजिए, आपका प्रॉब्लम ऐसे भी सॉल्व हो जाएगा। तो 4440 में जो शिकायत आती है IC की ही ज़्यादा आती है। तो जल्दी से मैंने इसकी हीट सिंक को उतार लिया है। अब मैं इसकी IC को भी उतार लूँगा और आपको दिखाऊंगा। गाइज मैं इसमें अभी मेरा शॉप पे काम हो रहा था तो मैंने वॉइस ओवर कर रहा हूँ अभी, क्योंकि शॉप पर हल्ला गुल्ला हो जाता है तो इस वजह से मेरे को इसमें दिक्कत होती है। वीडियो बनाने में थोड़ा कटफट गई है तो जल्दबाजी में, क्योंकि कस्टमर का सामान रहता है तो जल्दबाजी में मेरा ये काम हो रहा था। तो इसकी एक छोटी सी क्लिप बना के मैंने आपको बता दी। भले आपको कुछ समझ में आए तो कुछ इतना तो समझ में आ जाएगा यार IC रिमूव कैसे की जाती है। चलो 100% ना से 20% आपको समझ में आ ही जाएगा। तो गाइज एक IC तो मैं जल्दी में रिमूव करके दूसरी लगा रहा हूँ, लेकिन दूसरी IC को रिमूव करके बिल्कुल सेट करने की प्रोसेस आपको अच्छी तरह बता दूंगा। तो जब मैंने IC निकाली थी इसमें दोनों IC की दिक्कत मुझे दिख रही थी, क्योंकि स्पीकर से साउंड बाहर आ ही नहीं रहा था। तो मुझे लगा कि IC की प्रॉब्लम है। तो ज़्यादातर जो केसेस आते हैं, कम से कम 99% केस में स्पीकर में जब आउटपुट कोई भी मुझे वॉल्यूम नहीं आती तो मैं IC को चेंज करता हूँ तो बिल्कुल प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो एक मैंने डीसोल्डर वायर ले लिया और डीसोल्डर वायर से मैं इसकी IC को रिमूव कर रहा हूँ। तो सारी लेग में मैंने डीसोल्डर वायर लगानी है और साथ में पेस्ट भी लगा लेना, ताकि जो उसमें आपको मेटल दिख रहा है वो सारा हमारा डीसोल्डर वायर में आ जाए। तो इस तरीके से मैंने इसको रिमूव करने की प्रोसेस स्टार्ट कर ली है। तो इसको आसानी से, यह बिल्कुल आसानी से हो जाता अपना काम और बिल्कुल आप यकीन नहीं करेंगे कि IC रिमूविंग से लेकर लगाने तक का काम, अगर IC का फॉल्ट आपको तुरंत पता चल जाए तो लगभग 2 या 3 मिनट में, ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट में आपका काम हो जाता है। बोले तो 5 मिनट में आप बिल्कुल एक प्रोफेशनल काम करके अपना अर्निंग वगैरह जो भी है आपके यहाँ
कम से कम 200-300 रुपये मान के चलिए आप इसका चार्ज ले सकते हैं। तो दूसरी वाली आईसी भी मैंने इसी तरह उतार ली है। तो और दूसरी वाली आईसी को उतारने के बाद और चढ़ानी जो नई वाली आईसी है उसको बिल्कुल खांच में बैठाना है। देखिए उल्टा सुल्टा ये देख लीजिएगा, जैसी उल्टी आईसी लगा रखी, मतलब इसका जो हमारा ये एल्यूमिनियम वाला हिस्सा है वो ऊपर की ओर को आना चाहिए। इस तरीके से मैंने थोड़ा सा इसको बैठा लेना है और जो इसके बोल्ट के खांचे हैं उनको देख लेना है। तो इस तरीके से मैंने इसको सेट कर लिया है। तो अब इसको मैं सोल्ड कर लेता हूँ। सोल्ड करना काफ़ी आसान है दोस्तों, रिमूव करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाता है, सोल्ड करने में कम से कम 20 से 30 सेकंड में यह सोल्ड हो जाता है। तो आप देखेंगे किस तरीके से मैं ये आयरन को ले रहा हूँ और किस तरीके से उसको मैं सोल्ड कर रहा हूँ। देखिए आप पलक झपकते ही सारी पिनें मैं सोल्ड कर लूँगा। पलक झपकते एक तो कहने की बात है, कोई बात नहीं, मतलब आपको बता दें 20 सेकंड में मैं इसको सोल्ड कर लेता हूँ। तो ये अपनी अपनी स्पीड की बात है, आप भी सीखेंगे तो सबसे पहला रिपेयरिंग का स्टेप होता है सोल्डरिंग चलाने का, सोल्डर आयरन सीखने का। तो इस तरीके से आप कोशिश करते रहिए तो आपका काम भी और जल्दी होने लगेगा। तो गाइस इस तरीके से मैंने इसको सोल्ड किया और हमारा MP3 प्लेयर ओके हो चुका है। तो डेफिनेटली यह चलेगा। तो आपको दिखा दी, ये देखिए। तो गाइस ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो इसके लिए मैंने बीच बीच में कट कर लिया है। तो इस तरीके से आप एक ऐसी को चेंज करके MP3 प्लेयर को बना सकते हैं। गाइज आपको साउंड नहीं सुना पाऊंगा क्योंकि यहाँ पर कॉपीराइट की दिक्कत आ सकती है। यहाँ पर मेरे पास NCS की टोनिंग भी नहीं है। चलो जो भी है, आपने आज बहुत कुछ सीखा तब तक। और बीच बीच में आपको मोबाइल टिप्स भी देता रहता हूँ, तो आप बिल्कुल एंजॉय कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यार आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।